क्या आप अपने घर के लिए एक बेहतरीन गैजेट की तलाश में हैं जो रोज कपड़े धोने की भारी प्रॉब्लम को हमेशा के लिए खत्म कर दे? आज हम बात करेंगे है कि एक शानदार वॉशिंग मशीन की। ये इक्विपमेंट बेहतरीन डिजाइन और शानदार क्लीनिंग परफॉर्मेंस का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। एनर्जी एफिशिएंसी एंड प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी। ये इक्विपमेंट 5 स्टार एनर्जी रेटिंग के साथ आता है जो इलेक्ट्रिसिटी और पानी का ऑप्टिमम यूज सुनिश्चित करता है, जिससे बिल्स में भारी बचत होती है। इसका कैबिनेट पूरी तरह से रस्ट फ्री है और इसके ऊपर एक मजबूत टॉफेंड ग्लास का सॉफ्ट फॉल लिड दिया गया है जो झटके से गिरने से बचाता है और सेफ्टी देता है। एंटी रैट मैश और कास्टर व्हील्स की मदद से इस मशीन को सुरक्षित रखना और घर में मूव करना बहुत आसान है। 1300 आरपीएम की हाई स्पीड कपड़ों को तेजी से सुखाती है। एडवांस्ड हाइजीन एंड वर्सेटाइल वॉश कंट्रोल। इस गैजेट में शानदार एंटी बैक्टीरियल क्रॉस पल्सेट का बेहतरीन यूज किया गया है जो पानी का तेज बहाव बनाकर कपड़ों के रेशों से जिद्दी दाग और जर्म्स को बाहर निकाल देता है। इसके साथ ही इसमें डेलिकेट, नॉर्मल और स्ट्रॉन्ग जैसे 3 बेहतरीन वॉश प्रोग्राम्स मिलते हैं जिन्हें आप कपड़ों के मटेरियल और क्वांटिटी के अनुसार चुन सकते हैं। ये बेहतरीन कॉम्बिनेशन आपके लॉन्ड्री को हाइजीनिक और कस्टमाइज्ड कर देता है, जिससे रोज कपड़े धोने की कोई प्रॉब्लम नहीं आती और कपड़ों की चमक लंबे समय तक नई जैसी बनी रहती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।